आखिर ये क्या है? ये एक पिक्सी ड्रैगन है। ये इतनी आसानी से नहीं दिखते हैं। ड्रैगन? अच्छा, क्या इतने छोटे ड्रैगन्स भी होते हैं? एक मिनट, क्या तुम ये ग्योजा खाना चाहते हो? ठीक है, तो लो, खा लो। क्या तुम्हें और चाहिए? ठीक है। छोटे ड्रैगन्स कितने क्यूट होते हैं, है ना? ये छोटा है इसलिए इसे कम मत समझना तुम। हाँ? ये छोटे हैं पर बहुत तेज होते हैं और इन्हें सारे एलिमेंट्स की स्पेल्स भी पता होती हैं। ऐसा क्या? अरे ये तुम क्या कर रहे हो? दूर हटो।